आज की इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले एक 1.1 लाख रुपीस के पीसी के बारे में, यानी कि 1,10,000 रुपए के पीसी बिल्ड के बारे में हम लोग आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। एंड ये पीसी है हमारे सूरज भाई का, जो कि रहने वाले हैं उत्तर प्रदेश के एंड हरदोई में ये रहते हैं, यानी कि बरेली के आसपास में जो है ये रहते हैं। एंड सूरज सिंह नाम है उनका। सो थैंक यू सो मच सूरज सिंह भाई पीसी परचेस करने के लिए हमारे स्टोर से। एंड बात करेंगे इस पीसी के बारे में कि क्या क्या कंपोनेंट्स हम लोगों ने एक 1.1 लाख रुपीस के पीसी बिल्ड के अंदर यूज करे हैं। एंड प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम, हर एक चीज के बारे में बड़े तरीके से बात करेंगे। हर एक कंपोनेंट के बारे में आपको समझाएंगे कि क्या क्या चीज इस पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने यूज करी है। एंड कैबिनेट आप लोग देख सकते हो यहाँ पर एंटी स्पोर्ट्स की आइस 511 एमटी कैबिनेट है ये। लेकिन इसके अंदर कुछ खास बात है। क्या खास बात है, अगर वो जानना है तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। और गाइस आगे बढ़ने से पहले, जैसे कि हमारे सूरज भाई ने हमसे पीसी परचेस करा है, अगर आपको भी परचेस करना हो तो आपको जो है ऊपर नंबर देखने को मिल जाएगा हमारा, जो कि 7303986007। ये हमारी सेल्स टीम का कॉन्टैक्ट नंबर है। आप इनको जो है इस नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सुबह के 10 बजे से लेकर के शाम के 6 बजे तक आप लोग कभी भी कॉल कर सकते हो, फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। संडे हमारा जो है बंद रहता है, तो मंडे टू सैटरडे 10 बजे से लेकर के शाम की 6 बजे तक आप लोग आराम से जो है कॉल करके अपना पीसी ऑर्डर कर सकते हो। साथ ही साथ गाइस हमारी एक वेबसाइट भी है, जो कि है modexcomputers.com। यहाँ पर ना आपको कस्टम पीसी बनाने का ऑप्शन मिल जाता है, AMD या फिर इंटेल। अपने हिसाब से प्लेटफॉर्म को सिलेक्ट करो, कंपोनेंट्स को डालो कार्ट के अंदर एंड देन पेमेंट कर दो, देन आपके घर पर आपका पीसी पहुंच जाएगा। या फिर अगर आपको तसल्ली करके आराम से अपना पीसी बुक करना हो कॉल पर बात करके, तो नंबर तो मैंने आप लोगों को दे ही दिया है। तो हमारी वेबसाइट की जो लिंक है, साथ ही साथ जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, वो आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। अब बात करते हैं हमारे सभी कंपोनेंट्स के बारे में कि क्या क्या चीजें हम लोगों ने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करी है। तो यहां पर हम लोग सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं अपने प्रोसेसर से। तो इंटेल बेस्ड पीसी बिल्ड है ये, ठीक है। इंटेल का प्रोसेसर यहां पर यूज करा गया है, जो कि करा गया है इंटेल का कोर i5 11400F प्रोसेसर। एक काफी बेहतरीन प्रोसेसर है यार इंटेल की तरफ से। एंड मैं ये कहना चाहूंगा कि जो पूरा एंटायर इनका 11th जेन वाला लाइनअप था, वैसे 11th जेन वाला जो लाइनअप था वो यार पूरा मतलब इतना कुछ खास नहीं था, कुछ भी उसके अंदर बढ़िया नहीं था। बस खाली इकलौता मुझे यही एक प्रोसेसर है जो कि सबसे ज्यादा यार बेहतरीन लगता है पूरे लाइनअप के अंदर। एंड काफी बढ़िया है, 5600X को जो है काफी अच्छी टक्कर देता है ये प्रोसेसर। एंड बहुत अच्छे प्राइस के ऊपर भी मिल जाता है, लगभग 18,000 रुपए के आसपास में ये प्रोसेसर आप लोग को देखने को मिल जाएगा, जो कि इंटेल का कोर i5 11400F एंड 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स के साथ में आता है। काफी बढ़िया है ये। गेमिंग, स्ट्रीमिंग, एडिटिंग कुछ भी करना हो काफी अच्छे तरीके से यहाँ पर हैंडल ये कर लेता है। इसके साथ में काफी चुन्ना मुन्ना सा इंटेल का स्टॉक कूलर तो यार आप लोगों को पता ही है, ठीक है। तो वो छोटा सा कूलर मिलता है इसके साथ में, तो उसको यूज ना करके हम लोगों ने यहाँ पर एक अलग से एयर कूलर यूज करा, जो कि कोई बहुत महंगा नहीं है, लगभग 1400 रुपए के आसपास का है। 1400 रुपीज का एयर कूलर है ये, जो कि आता है डीप कूल की तरफ से उनका गैमेक्स 400 V2 ब्लू, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पर, तो काफी डिसेंट से एयर कूलर है एंड इस प्रोसेसर के हिसाब से जो है काफी मोर देन इनफ है यहाँ पर। अब बात करेंगे यहाँ पर हमारे मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड हम लोगों ने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करा है MSI की तरफ से उनका B560M Pro VDH वाईफाई मदरबोर्ड। अब ये जो मदरबोर्ड है B550 चिपसेट के ऊपर बेस्ड है एंड वाईफाई के साथ में आपको देखने को मिल जाएगा लगभग 11-12 हजार रुपए के आसपास का मदरबोर्ड है ये। एंड इसके अंदर वाईफाई एंड ब्लूटूथ दोनों ही आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है एंड काफी डिसेंट सा है, ठीक है। एंड एक 11400F प्रोसेसर के हिसाब से जो काफी बढ़िया चॉइस हो जाती है यहाँ पर। एंड इसमें अच्छा एक खास बात है जो कि मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, ठीक है। वो इस कैबिनेट से एंड इस मदरबोर्ड से जुड़ी हुई है, तो वो आगे चल के बात करेंगे। बाकी गाइस अभी फिलहाल हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं हमारी रैम के बारे में। तो टोटल इस पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने यहाँ पर जो है 16 GB रैम का यूज करा है, जो कि 8 GB की टोटल 2 स्टिक्स 3200 MHz के ऊपर क्लॉक्ड है। 16 GB रैम है, जो कि एकदम स्वीट स्पॉट रहता है, ठीक है। चाहे गेमिंग, स्ट्रीमिंग, एडिटिंग कोई भी वर्कलोड आपको इसके ऊपर डालना हो, काफी अच्छी तरीके से जो 16 GB रैम है वो यहाँ पर हैंडल कर लेती है। अब बात कर लेते हैं गाइज यहाँ पर हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में, यानी कि हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में, जो कि आजकल सबसे ज्यादा लोग जानने में इच्छुक रहते हैं कि इस बजट में कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लगा, उस बजट में कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लगा।
तो इस पीसी बिल्ड के अंदर एक 1.1 लाख रुपीस के पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने भाई को लगा करके दिया है Zotac की तरफ से RTX 3060 एंड काफी एक बढ़िया ग्राफिक्स कार्ड है। एंड पूरा जो RTX का जो 30 सीरीज वाला लाइनअप है उसके अंदर सबसे छोटा कार्ड तो यार यही आता है, ठीक है, 3060। एंड इसकी जो प्राइस अभी मार्केट के अंदर चल रही है वो चल रही है लगभग 65,000 रुपीज के आसपास में, लेकिन आपको हमारे पास यार सस्ते में देखने को मिल जाएगा लगभग 60,000 रुपीज के आसपास में आपको एक RTX 3060 हमारे पास मिल जाएगा। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। मार्केट से हमेशा सस्ते प्राइसेस आपको मॉडिक्स कंप्यूटर स्टोर के ऊपर मिल जाएंगे, क्योंकि हम विश्वास रखते हैं वैल्यू में, ठीक है। जो हमारे कस्टमर्स हैं उनको बेस्ट ऑफ द बेस्ट वैल्यू मिले, तो हम लोग जो है हमेशा बढ़िया प्राइस हमारे कस्टमर्स को ऑफर कर देते हैं। तो RTX 3060 है एंड 11400F का कॉम्बो है ये। 2K लेवल की अगर उनको गेमिंग करनी हो 1440p पर बहुत ही आराम से यहां पर कर सकते हैं। स्ट्रीमिंग करनी हो वो भी बड़े आराम से अपने पीसी के ऊपर कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से इनका पीसी जितना भी वर्कलोड आप इसके ऊपर थ्रो करोगे अच्छी तरीके से यहां पर ये हैंडल कर लेगा। बात करें यहां पर हमारी स्टोरेज के बारे में, तो यहां पर हम लोगों ने एक NVMe SSD का यूज करा है जो कि 256 GB की M.2 NVMe एडेटा की तरफ से उनकी S5, साथ ही साथ एक 1 TB की हार्ड ड्राइव का भी यहां पर यूज करा गया फॉर सम एक्स्ट्रा स्टोरेज। कुछ भी अलग से एडिशनल अगर उनको स्टोर करना होगा तो वो अपनी हार्ड ड्राइव के अंदर यहां पर कर लेंगे। एंड बात करें यहां पर हमारी पावर सप्लाई के बारे में, तो इस पूरे पीसी को पावर अप करने के लिए एक 650 वॉट की जो पावर सप्लाई है वो मोर देन इनफ यहां पर रहेगी, ठीक है। बाकी 550 वॉट भी काम चला देती, बट 650 वॉट लगा दिए। इन फ्यूचर अगर अपग्रेड वगैरह करना हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से वो अपने कार्ड को भी यहां पर अपग्रेड कर लेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। 650 वॉट की एंटेक की CS के 650 वॉट का हम लोगों ने यहां पर यूज करा जो कि 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ में आ जाती है एंड काफी अच्छी पावर सप्लाई है इस पूरे पीसी बिल्ड के हिसाब से। अब गाइस आ जाते हैं हमारे मेन एंड सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में, जिसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया था, जो कि हमारी कैबिनेट, ठीक है। अब यह है एंटी स्पोर्ट्स की आइस 511 MT कैबिनेट। अब आप कहोगे सार्थक भाई इसमें खास बात क्या है, ठीक है। हम तो बहुत टाइम से इस कैबिनेट को देखते आ रहे हैं। खास बात मैं आप लोगों को बता देता हूं कि पहले ये जो कैबिनेट थी इसमें जो आपको फैंस देखने को मिलते थे, ठीक है, ये देख रहे हो ना, सामने आपको 3 फैंस हैं एंड एक रियर में आपको, इसके अंदर टोटल आपको 4 प्री इंस्टॉल्ड फैंस मिल जाते हैं। पहले क्या था कि ये फैंस जो है ना आप सिंक नहीं कर सकते थे अपनी कैबिनेट के साथ में, ठीक है। अब जो नई 511 MT कैबिनेट आ रही है ना उसके अंदर आप इसको सिंक भी कर सकते हो एंड ये जो है सिंक हो रखी है हमारी किससे, मदरबोर्ड के साथ में, ठीक है। तो मदरबोर्ड के साथ में अभी इसके जो फैंस है वो सिंक है। इसके कलर्स को आप जो है डायरेक्टली मदरबोर्ड के सॉफ्टवेयर से यानी कि MSI के मिस्टिक लाइट से इसके कलर्स को जो है हमारे भाई यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। हमारे सूरज भाई का पीसी है ये, तो वो आराम से कोई भी इसमें कलर सेट करना हो वो डायरेक्टली अपने मदरबोर्ड का जो सॉफ्टवेयर है उसके थ्रू यहाँ से कर पाएंगे, MSI के मिस्टिक लाइट के थ्रू। तो यार काफी बढ़िया बात है। ऑलरेडी ये कैबिनेट यार कितनी ज्यादा अच्छी थी एंड लोगों के बीच में इतनी ज्यादा पॉपुलर थी, अब इसमें जो है एक और फीचर यहाँ पर ऐड हो चुका है जो कि मदरबोर्ड के साथ में सिंक करने का, जो कि काफी बढ़िया चीज है यार, ठीक है। एंड मैं तो घोषित कर दूंगा भैया बहुत बढ़िया कैबिनेट है। 4-5 हज़ार रुपए के आसपास का बजट है, ये कैबिनेट के साथ में आप आंख बंद करके जा सकते हो। बहुत अच्छी कैबिनेट है यार सच में। अच्छा एक चीज और मैं आप लोगों को बतानी भूल गया, जो इनका ग्राफिक्स कार्ड था ना Zotac का RTX 3060, ये व्हाइट वाला वर्जन हम लोगों ने, व्हाइट एम्प एडिशन वाला वो जो वर्जन है वो हम लोगों ने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करा था। एंड देख सकते हो यहाँ पर मतलब ये जो पूरा ग्राफिक्स कार्ड है ये व्हाइट कलर का आता है एंड देखने में यार मैं सच बता रहा हूँ बहुत प्यारा लगता है देखने में। एंड इसमें जो Zotac गेमिंग करके ये जो लोगो है ना इसके अंदर व्हाइट कलर की लाइट जलती है जो कि यार काफी प्यारा सा लगता है। हालांकि जो पूरा बिल्ड है वो ब्लैक कलर का है एंड व्हाइट कलर का जो ग्राफिक्स कार्ड है वो थोड़ा सा ऑफ जा रहा है इसके कलर से, बट फिर भी लगने के बाद यार काफी प्यारा लग रहा है, ठीक है, वो उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। और एंड जो इनका ये एयर कूलर भी जो हम लोगों ने इसके अंदर लगाया ये भी कुछ सिल्वर कलर के साथ में था, तो मतलब थोड़ा सा मैच हो रहा है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एंड देखने में जो इनका पीसी है जबरदस्त लग रहा है। बाकी आपको कैसा लगा यार मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना एंड मिलेंगे गाइस एक और नई वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के पीसी बिल्ड के साथ में। एंड हाँ, पीसी परचेस करना हो तो हमारी वेबसाइट को जरूर चेकआउट कर लेना, नंबर आपको ऊपर देखने को मिल जाएगा 73039, ठीक है। जाने से पहले कांटेक्ट जरूर कर लेना अगर आपको भी पीसी चाहिए हो तो। मिलेंगे इस एक और नई वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के पीसी बिल्ड के साथ में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।